हाँ तो भाई राम राम। रात की 10:10 हो गए हैं और ये दोनों देखो कुत्ते के बच्चे यहाँ आ गए हैं। और जैसे ही मैं इनकी ओर जाऊंगा तो ये भाग जाएंगे बाहर की ओर। ये देखो बाहर की ओर भाग गए हैं क्योंकि ये डरते हैं, क्योंकि इन्हें किसी ने मारा होगा। अब क्योंकि लोग तो अपने बाप की जागीरी समझ रहे हैं इस धरती को। अभी कोरोना आया था, उसके बाद एक और कोई ना कोई सी अब बीमारी आएगी तभी लोग सुधरेंगे। यूं नहीं सुधरेंगे।